अस्सलाम वालेकुम। ये जो लेट देख रहे हैं नीचे, ये मुझे उस्मान भाई ने भेजा है। UG 1310 के उसका यूट्यूब है, और ये सब भी उस्मान भाई ने मुझे भेजा है। किसी भाई को भी चाहिए उसका UG 1310, उसके साथ नंबर लिखा होता है। किसी वक्त भी रब्ता कर सकते हैं, वो आपको हर वक्त राब्ते में होगा। और जेंट्स के हवाले से भी किसी किस्म का मसला हो वो भी आपको बता देगा। और मशीनें भी बेचता है। किसी किस्म कोई इस तरह अल्फाज नहीं है कि मैं उसके लिए इस्तेमाल करूँ। कोई भी बंदा इस तरह नहीं करता है कि बस अपना काम छोड़ के दूसरे को बताता है। हम इधर से वीडियो कॉल करते हैं, वो उठाता है, फिर इस तरह करता है, इस तरह करता है, इस तरह कौन करता है।